शान से इन दोनों मुर्गों का सौदा करने गए थे, लेकिन डील कैंसिल होगी, सौदा नहीं बना। शान ने कुछ डिमांड ही ऐसी रखी हमने, लेकिन शान ने कह दी मेरे अब्बू ने बेचना ही नहीं है। इनकी इतनी दूर से इंटरव्यू लेने आया हूँ, इसका मुर्गों की तारीफ़ की, लेकिन एंड पे क्या हुआ, मुर्गे हमारे हाथ से ऐसे ही निकल गए जैसे शान के हाथों से। ठीक है, उसकी चीज़ थी। आए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? बॉबीज़ पेट्स में आपको खुशामदीद है। मेरे दोस्त ने आज मुझे कॉल की कि मैं ना गांव से बड़े अच्छे मुर्गे लेके आया हूं, तो आज मैं उसकी छत पे आया हूं। उनका नाम शान है। अस्सलाम वालेकुम शान, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? खैरियत से हैं? दुआएं आपकी सर। मैंने सुना बड़े अच्छे मुर्गे लेके आए हो। जी सर। अच्छा, तो ज़रा हमें दिखाओ क्या वैरायटी लेके आए हो हमारे लिए आप। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। शान ये कौन सी नस्ल का यार? ये मियाँ वाली का। मियाँ वाली का है। अच्छा, इसके गठजोड़ तो अच्छे लग रहे हैं माशाल्लाह। ठीक है ना, इसकी नलियाँ भी बहुत अच्छी लग रही हैं, इसके पर भी बहुत प्यारे हैं। तो ये फाइटर है कि ब्रीडर है? फाइटर रखा हुआ है आपने? यार वैसे फ़ाइट कराना अच्छी बात नहीं होती। मैं फ़ाइट नहीं कराता, मैं ब्रीड कराता हूँ, सिर्फ शौक़ पूरे करता हूँ। तो हमने शौक़ के लिए लेके आए हैं। अच्छा। और दूसरे मुर्गे भी तो ला के दिखाएँ ना आप। जी दोस्तों, ये देखिए, ये दोनों एक ही बाप की औलाद लग रहे हैं। दोनों भाई हैं ना ये? जी दोनों भाई हैं। देखा ना, मुझे अंदाज़ा था कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। और इनकी उम्र क्या है भाई? इसकी उम्र है कोई ऐसा थोड़ी पता लगेगा, ऐसे नहीं पता चलेगा, मैं इसको अंदाज़े से बता सकता हूँ। इसके जो कील होते हैं ना, इसके पता चल जाता है। ये तकरीबन हैं साल के हैं दोनों भाई, मेरा ख्याल है ना, ऐसे ही है। जी। तो आपने इसको गांव में खुद पाला था कि किसी से लेके आए हैं? नहीं, खुद ही पाला। तो आपको इसकी उम्र का क्यों नहीं पता? बस वो पापा के पास थे। अच्छा। चलें, बहरहाल अच्छे हैं दोनों के। तो ये भी फाइटर हैं कि? नहीं, ये अभी फाइटर नहीं है। आप इसकी ब्रीड इन्होंने आगे कोई ब्रीड दी है? जी। कितने के बच्चे निकलवाए इन्होंने एक सेट निकाला है। अच्छा, यानी कि इसने एक जोड़ी निकाल दी है? जी, एक जोड़ी निकाली। तो इसकी फीमेल आपके पास है कि गांव में ही है? गांव में ही है। गांव में ही है। तो सिर्फ अब लाहौर में ये मुर्गे लेके आ गए हैं? हाँ जी, मुर्गे लेके। मैं वैसे चैनल पे हम इसकी कीमत तो नहीं बता सकते, लेकिन ये है कि इंशाल्लाह मैं जब आगे सेल करना चाहूँगा वो मैं तब कीमत बताऊँगा। अभी को मेरी और शान की डीलिंग है। ओके, ठीक है ना। चले शान, मैं इंशाल्लाह इसको ज़रा ज़मीन पे छोड़ें। जी, इनकी माशाल्लाह चाल तो अच्छी है, कद काठी भी ठीक है। चलें नाज़रीन, इंशाल्लाह देखते हैं हमारा शान से क्या सौदा बनता है। तो फिर आपको जब ये मुर्गे ख़रीद लूँगा तो फिर मैं आपको घर जाके मज़ीद इसकी वीडियो बना के दिखाऊँगा। सारी एक्साइटमेंट गई भाड़ में, क्योंकि टाइटल में पढ़ लिया था आपने, डील तो हो गई थी हमारी कैंसिल। शान ने एंड टाइम कैंसिल कर दी और ये कहा कि जी उसके फादर ने, उसके वालिद साहब ने कहा कि हमने बेचना ही नहीं है। 3-4 दिन पहले तक वो बिक रहे थे, जब डील हो गई, पैसे डिसाइड हो रहे थे, एंड टाइम आगे कह दिया उसने कि जी फादर ने कहा नहीं बेचने। चलें, उसका माल था। शुक्रिया वीडियो देखने का, आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।